Okay, hello everyone. We have all heard the terrible news of the Nepal-China border flash flood situation. And when I heard the news, basically I knew कि I wanted to understand what has happened. क्या कमी रही? I had thought कि इतना ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजिकल स्ट्रक्चर के बाद रिमोट सेंसिंग एंड ऑल काफ़ी ईजी हो जाना चाहिए था कि such situation should have been avoided. But क्यों नहीं हो पाया ऐसे? How is this such a scary situation? And that is what I'll be doing in throughout this video. I'll be able to explain to you कि visually क्योंकि मैंने स्टडी करके समझ में आया कि like what were the geographical situations, why does this happen, what तो सबसे पहले फ्लैश फ्लड होता क्या है? फ्लैश फ्लड इज बेसिकली जैसे वर्ड सजेस्ट करता है कि फ्लड जो कि इतनी इमीडिएट सर्टेनिटी से हो कि यू डोंट हैव टाइम टू रिएक्ट. सो यूजुअली जब प्लेन्स में, दिस इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम प्लेन्स में जब फ्लड्स आते हैं. जब प्लेन्स में फ्लड आते हैं देन देयर इज अ लेवल राइजिंग अप स्लोली एंड यू कैन प्रेडिक्ट इट. प्लेन्स में सेंसिंग ईजी होती है. माउंटेन्स में फ्लैश फ्लड जब होते हैं यू हैव लाइक इस केस में सिर्फ 6 मिनट थे. पीपल हैव लाइक 6 मिनट्स टू रिएक्ट टू द सिचुएशन दैट इज. एंड बिकॉज ऑफ दिस वी हैव टू अंडरस्टैंड कि फ्लैश फ्लड वैसी सिचुएशन बनती क्यों है. वैसे तो आपको पता है कि लाइक कैसे फ्लड्स धीरे धीरे बढ़ने लगते हैं पानी एंड रेनफॉल की वजह से. यहाँ पे दैट इज अ डिफरेंट सिचुएशन जो कि यहाँ पे हुई है. दैट इज व्हाट वील अंडरस्टैंड फ्रॉम द एक्सप्लेनेशन ऑफ GLOF. अब GLOF अब क्या होते हैं? तो GLOF की फुल फॉर्म है ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड. ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड बेसिकली ये होते हैं कि ग्लेशियल लेक समझनी पड़ेगी आपको. मैं आपको सामने से लाइक तो यू कैन सी द सिमुलेटर. आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे ये जो पानी इकट्ठा हुआ है तो क्या होता है क्योंकि जो आपके पास माउंटेन है दैट इज स्टीप राइट. तो यहाँ पे क्या होता है मोरेन जो कि बेसिकली मतलब एक वर्ड होता है डिस्क्राइब करने के लिए डेबरी आइस ग्लेशियर्स और उन सबसे मिलकर ना एक इकट्ठा सा डैम सा बन जाता है. लेट्स से दिस इज योर लेट मी शो यू. इससे भी यू कैन सी एक माउंटेन है उसके अक्रॉस एक ये डैम सा बना हुआ है. व्हाट इज दिस डैम? दिस डैम इज बेसिकली a lot of debris, ice glaciers and very weak material that is holding this lake together. ठीक है, ये वाटर बॉडी के. तो जब भी ये वाटर बॉडी से हेल्ड होती है एक लेक की तरह बन जाती है. बट ये जो डैम है ना ये एक्चुअल हम तो सीमेंट डैम यूज करते हैं. दीज आर वेरी वीक डैम्स एंड दैट वाज द रीजन कि ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट ऐसे जब होते हैं तब क्या होता है कि ऊपर से ना आपको पता है एवलांचेस तो आपको पता है कि लाइक माउंटेन्स ऐसे लाइक वो गिर रहा है डेबरी. जब वो गिरता है और जब इस डैम से टकराता है दिस डैम इज वेरी वीक. इस वजह से प्रोन होते हैं ये लेक्स. जैसे ही वो आया वो डैम टूटा. आई शो यू द सिमुलेटर उससे इजीली समझ में आ जाएगा. ठीक है, सो एज यू कैन सी. ठीक है, यू कैन सी द स्ट्रक्चर्स. अब हम ट्रिगर करेंगे जब इवेंट तो ऊपर से जब ये ग्लेशियर स्ट्रक्चर्स आए दे दे ब्रोक दिस डैम और धीरे धीरे करके ये पानी जितना भी था अलॉन्ग विद डेबरी एंड ऑल वो सारा मलबा नीचे आता चला गया आता चला गया आता चला गया. फर्दर क्या इशू है यहाँ पे इस पर्टिकुलर जगह पे सिंस इट्स अ माउंटेन विच इज अ वैली स्टीप. ठीक है, फ्लड होता है तो बाहर ऐसे फैल जाता है. प्लेन में ऐसे फैल सकता है. दिस कैन नॉट हैपन इन दिस सिचुएशन. इसमें जो मलबा आता है ना इट द डेबरी कीप्स ऑन गेटिंग पाइल्ड अप और जैसे जैसे वो जाता जाएगा और मलबा अपने साथ लेता चला जाएगा और डेबरी और पूरा नीचे नीचे जब पहुँचते पहुँचते उतना अमाउंट में इतना बढ़ चुका होता है दैट इट इज़ लाइक वेरी डेवेस्टेटिंग वेरी डेवेस्टेटिंग. माउंटेन्स तभी ज़्यादा मतलब स्केरी होते हैं इस सेंस में कि आपके पास एक तो वैसे ही बहुत लिमिटेड स्ट्रक्चर्स होते हैं. जो स्ट्रक्चर्स होते हैं वो वैसे ही बनाए जाते हैं जैसे हाइड्रो डैम्स होते हैं या ब्रिजेस होते हैं. नाउ एक इंपॉर्टेंट सिचुएशन जो यहाँ पे बनती है इज बिकॉज ये एक्चुअली ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रिवर और ट्रिब्यूटरीज जब होती हैं तो मान लो एक तो चलो एक पानी ऐसे आ रहा होता. ठीक है, प्रॉब्लम इसकी जब इसकी ट्रिब्यूटरीज सेट हैं और अदर रीजन्स बड़े हुए हैं तो ये फ्लड्स कैटास्ट्रॉफिकली आगे फैल सकता है. दैट इज व्हाट इवन हैपेंड हियर. ठीक है, एज आई टोल्ड यू कि रिमोट सेंसिंग अवेलेबल होती है. देयर आर केसेस ऑफ रिमोट सेंसिंग. इस केस में इवन इट वाज सो कि ये फ्लैग करी हुई सिचुएशन थी. इनफैक्ट 1986 ये सिचुएशन पहले भी हो चुकी थी GLOF पर डिफरेंट ग्लेशियर पे. तो एक मदर ग्लेशियर होता है जो कि इस लेक को फीड कर रहा होता है और ये लेक आगे ना रिवर्स को फीड कर रही होती है धीरे धीरे करके जो कि इस सिचुएशन में भी था. और ऐसे पहले एक मदर ग्लेशियर था अ पर्टिकुलर रीजन. जस्ट गिव मी 1 सेकंड आई विल लेट यू नो. हाँ, the region was from Zangzabu. It was a glacial lake which cost estimatedly like $4 million in damages to Nepal. और countless lives तो गई वो तो है ही. And similar situations like in this particular region also, ये जो region है it was flagged कि यहाँ पे क्योंकि इस रिवर जिसका नाम है पोइकू रिवर इसको लोकली लोग मतलब बाकी डिफरेंट नाम से भी जानते हैं. इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड भोते कोशी और सुन कोशी रिवर. तो ये ऑलरेडी फ्लैग थी 2015 में और ये जो खतरा था ये बढ़ रहा था. वाई डिड दिस हैपन? एन इम्पॉर्टेंट रीजन वॉज ग्लोबल वार्मिंग. कि जब काफी ग्लेशियर्स कम हो रहे होते हैं ऊपर से देन इट इज सच फॉर्मेशन ऑफ लेक्स एंड दिस ग्लेशियल स्ट्रक्चर्स जो कि अपना हार्डनेस होल्ड नहीं करते हैं. दैट इज वाई दिस स्टफ हैपेंड. बैक टू अगेन द ह्यूमन एक्टिविटी. And particularly problematic was because it's a border situation. ठीक है, it's a trans border situation. That's why the bureaucracy of it all is so difficult कि कुछ भी पास होना वहाँ पे कुछ बनना. इवन तो जबकि ये सिचुएशन दोनों साइड के लिए बुरी है. अपस्ट्रीम causes which will affect climatic condition and downstream damage. Both of these situations are horrendous. And if I had to explain you कि और
the ignored blueprint जिसकी मैं बात करता था, the Glacial Lake Outburst Flood Risk in the Poiqu, Bhote Koshi, Sun Koshi River Basin was actually a paper written. It was published by ICIMOD August 2015. Authors have been mentioned Khanan and Hugh Moore, and they have identified कि ये regions जो थे, these are prone to GLOFs. ठीक है, over time इसका escalation धीरे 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 हुआ है. अच्छा, इंपॉर्टेंट चीज जो कि मैं से बता दी, व्हाई वाज इट सो डिफिकल्ट टू प्रेडिक्ट. इनिशियली इट वाज थॉट कि दिस वाज अ earthquake 4.4 magnitude which has caused this, and that is why this glacial initially like mother glacier for like broke apart, and उसकी वजह से जो avalanche आया that had caused this. But it was actually सिर्फ जो glacier activity उससे हुआ था, it was no actual earthquake. It was initially thought as that. And of course, solutions we had to discuss. There has to be unified intelligence, there has to be telemetry. I had personally worked on telemetry. I know that it is very simple to implement. It doesn't take that much amount of money. It just needs cooperation at a bureaucracy level. 270 plus confirmed dead, 1400 missing, 25 miles of critical roads that could carry these patients and everybody has been completely lost, and complete villages have been submerged because of this. It's not a simple thing, but I hope I was able to basically explain to you and give you a perspective of how this stuff happens. That was it for this video, and yeah.